अरे यार मुझे अंदर दो गए। कराटे कौन ले रहा है? शिट यार। दीक्षा, दीक्षा यार प्लीज कराटे लेना बंद करो। क्या यार भाभी सोने दो ना। ये मेरी ननद ना घर पे मुझे चैन से जीने देती है ना यहाँ चैन से सोने दे रही है। ये नहीं मानेगी, इसका तो कुछ तो करना पड़ेगा। भाभी कैसा लग रहा है? अब इरिटेट हो रही हो ना? वैसे ही मैं भी काफी टाइम से हो रही हूँ। अभी चुपचाप सो जाना, वरना अभी क्लचर लगाया ना, इसके बाद तो नाक ही तोड़ दूंगी।